अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज रौनक चेक करें माशाल्लाह। देख ही रहे होंगे आप लोग। ये चूज़ी जो है भागी फिर रही है बेचारी, अकेली जो है वो वाली माशाल्लाह से रौनक आज लगी हुई है। मैंने वो चूज़ी खोली है एक नई वाली, वो आज पहली मरतबा छत पे आई है, खुली है। और ये 4 चूज़े और ये इनकी माँ, ये मैंने आज खोली है, जिसकी वजह से रौनक में माशाल्लाह इजाफा हुआ है। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा, चेक करें आप लोग। और आज मैंने ये पट्टी ब्लैक वाली जो है और एक वो शामों की पट्टी जो है वो वाली, ये मैंने आज जोड़ों में डाल देनी है दोनों पट्टियाँ। और कल चीने के साथ जो मुर्गी थी वो मैंने अंडों पे बिठा दिया है। रात को मैंने अंडों पे बिठा दिया ब्लैक वाली मादी जो थी चीने के साथ। और ये मैंने 2 मादियाँ उसके साथ छोड़ देनी है अब चीने के साथ, एक ये ब्लैक वाली और वो जो है शामों की पट्टी। ये जो है ना पंगे लेती रहती हैं देसी मुर्गियाँ तो बीच में। चलो तुम लगी रहो, ये बहुत पंगे लेती है। नहीं बात आ रही है अभी देसी को पकड़नी है। वो भाग गई है, वो भाग गई है। पंगे तो इनकी फितरत है ना देसियों की, सील के साथ पंगे लेने ही लेने हैं, सील के साथ। ये चूजे भाग गए थे फटाफट अंदर और वो अब बुलाया इसने तो फौरन से आ गए हैं। अब फिर वो आ रही है देसी फिर आ रही है, लेकिन अब नहीं लगेगी, इसे पता है मुझे पढ़नी है। आज तो माशाल्लाह से रौनक काफ़ी है, देख सकते हैं आप लोग। ये भी हैं, फिर वो कुछ उधर फिर रहे हैं। चूज़ी ये है वो, ये चूज़ी जो है हमारी बहुत क्वालिटी में है माशाल्लाह से। चोरस इसकी नली है अपनी माँ जैसी। अच्छा ये वो चूज़ी जो है ना वो इसकी बच्ची है, इसकी और शामों की। ये जो है इसके नीचे निकले हुए चूज़े हैं। ये काले आंखों वाली की बच्ची है जिसने अभी 2 चूज़े निकाले हैं शामों के साथ। तो ये इसकी ब्राउन वाली की बच्ची है। ये काले के मुर्गे के साथ है, वो शामों के साथ है। ये भी काली आंखों वाली की, और ये भी शामों के साथ इसी ब्राउन मुर्गे की बच्ची है, इस वाले की। ये जो है ना देसी का पाँव सूजा हुआ है, शायद इसमें जहर बात है। राइट वाला पाँव है इसका, ये देखें आप लोग। करेंगे इसका भी इलाज ना, निकाल के थोड़ा। आज सुबह ही सुबह बारिश भी हो गई थी, एकदम से बारिश हुई है, बिजली गिरी है, कहीं गिरी होगी और एकदम से बारिश शुरू हो गई थी, फिर अचानक ही रुक गई थी। ज़्यादा नहीं हुई थी बारिश। ये है कि माहौल ठंडा हो गया थोड़ा। इनके मैंने काटने थे पर मुझे याद ही नहीं रहते, आज इंशाल्लाह इनके पर काट देने हैं मैंने। चूज़ा हमारा ब्रांड है, चूज़ा चेक करें।